शहर हैदराबाद में आज शाम 4 बजे के करीब बारिश हुई, जिससे ट्रैफिक की आमद और रफ्त में खलल पड़ा। स्कूलों और दफातर से वापस होने वाले अफराद को बारिश की वजह से मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कई सड़कों पर पानी जमा हो गया। तकरीबन 1 घंटे तक बारिश का ये सिलसिला जारी रहा। शहर के इलाके हिमायत नगर, खैरताबाद, मुशीराबाद, चिकड़पल्ली, नारायणगुड़ा, मासाब टैंक, पैराडाइज और दीगर इलाकों में चारशंबे की शाम बारिश हुई। महकमे मौसमियात ने हैदराबाद के अलावा बेशतर अजला में आइंदा 4 दिनों तक गरज और चमक के साथ बारिश की पेशकशी की थी। आज सुबह से ही शहर हैदराबाद में मौसम खुश्क रहा।